وحد الحرف كلمة لا تدل على معنى في نفسها بل تدل على معنى في غيرها نحو من فإن معناها الابتداء وهي لا تدل عليه إلا بعد الذكر ما منه الابتداء كالبصرة والكوفة مثلا تقول سرت من البصرة إلى الكوفة. گزشتہ سبق میں آپ نے فعل کی تعریف پڑھی اور فعل کی علامتیں پڑھیں اور فعل کی وجہ تسمیہ مصنف نے ذکر کی کہ فعل کو فعل کیوں کہتے ہیں بھائی. تو فعل کی وجہ تسمیہ انہوں نے کیا ذکر کی کہ فعل جو ہے مصدر سے بنا ہے, اس کا اشتقاق مصدر سے ہوا ہے, تو مصدر اس کے لیے اصل ہے اور مصدر کو عربی زبان میں فعل کہتے ہیں. تو جب اس کو فعل کہتے تھے تو اس اصل کے نام کی وجہ سے جو اس سے جس لفظ کا اشتقاق ہوا اس کا نام بھی کیا رکھ دیا گیا, فعل رکھ دیا گیا فعل. ایک اور وجہ بھی میں نے ذکر کر دی تھی کہ بھئی یہ فعل کا جو معنی ہے یہ مرکب ہوتا ہے تین چیزوں سے, ایک معنی مصدری اور ایک زمانہ اور نمبر تین نسبت الالفاعل. تو دیکھو مصدر جو ہے یہ جز ہوا کس کا, فعل کا. تو ایک اس جز کی وجہ سے پورے کا ہی نام کیا رکھ دیا گیا, فعل رکھ دیا گیا. آج ہم حرف کے بارے میں پڑھیں گے بھائی, حرف کی تعریف بھی ذکر کریں گے اور اس کے فائدے وغیرہ اور وجہ تسمیہ ذکر کریں گے. کہتے ہیں وحد الحرف, اور حرف کی تعریف جو ہے کلمتن, وہ ایسا کلمہ ہے. کلمتن آیا آگے فعل آ رہا ہے لا تدلو, نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ اس کے لیے کیا بنتا ہے, صفت. اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں, موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ, میرے جو لفظ میں بولتا ہوں وہ ہی دہراؤ. کیا موصوف سے پہلے, شروع نہ کہیں شروع میں, کس سے, موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آتے ہیں. تو موصوف یہاں کون, کلمہ, تو اس سے پہلے ایسا کا لفظ ہم لائیں گے. تو کہتے ہیں حرف کی تعریف کہ وہ ایسا کلمہ ہے لا تدل علی معنی فی نفسہا, جو دلالت نہیں کرتا کسی معنی پر, فی نفسہا ای بی نفسہا, خود بخود, جو خود بخود کسی معنی پر دلالت نہیں کرتا, بل تدل علی معنی فی غیرہا, بلکہ دلالت کرتا ہے کسی معنی پر, فی غیرہا ای بغیرہا, غیر کے ذریعے غیر کے واسطے سے. بھئی میں نے آپ کو بتلایا کہ یہ فی نفسہا میں جہاں بھی فی نفسہا آ رہا ہے وہاں پر فی بمانے با کے ہے, اسی طرح فی غیرہا یہاں بھی فی بمانے با کے ہے, فی غیرہا ای بغیرہا. ورنہ بڑی خرابی آتی ہے بھائی. کس طرح, دیکھو کل بھی میں نے ذکر کیا تھا, پھر ذکر کر دیتا ہوں کہ حرف وہ دلالت نہیں کرتا علی معنن ایسے معنی پر, فی نفسہا جو اس کی اپنی ذات میں ہو. حرف ایسے معنی پر دلالت نہیں کرتا جو اس کی اپنی ذات میں ہو, بل تدل علی معنن فی غیرہا, بلکہ دلالت کرتا ایسے معنی پر, فی غیرہا, جو کسی دوسرے کی ذات میں ہو. حالانکہ ایسا نہیں, ہر لفظ اپنے معنی پر دلالت کرتا ہے, کسی دوسرے لفظ کے معنی پر دلالت نہیں کرتا. دیکھو اگر فی کو با کے معنی میں نہ لوگے تو خرابی لازم آئے گی, پھر تو معنی کیا بن گیا کہ حرف اپنے معنی پر دلالت نہیں کرتا بلکہ کسی دوسرے لفظ کے معنی پر, کسی غیر کے معنی پر دلالت کرتا ہے, حالانکہ یہ درست نہیں ہے. تو لہذا فی کو کس معنی میں لو, با کے معنی, کہ لفظ کے حرف وہ معنی پر خود بخود دلالت نہیں کرتا بلکہ دلالت کرتا ہے معنی پر, فی غیرہا ای بغیرہا, غیر کے ذریعے سے, یعنی جب غیر اس کے ساتھ مل جاتا ہے تو پھر وہ اس معنی پر دلالت کرتا ہے. میں نے اس کی مثال ذکر کی تھی, ایک ہے لفظ ابتدا, ابتدا کا معنی بھی شروع کرنا, اسی طرح من ہے, من کا معنی بھی ہوتا ہے شروع کرنا. لیکن لفظ ابتدا میں نے جیسے ہی کہا آپ سمجھ گئے کہ اس کا کیا معنی ہے, شروع کر. لیکن میں آپ کے سامنے سارا دن مین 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 کرتا رہوں
आपको शुरू करने का माना नहीं समझ में आएगा जब तक इसके साथ मैं एक दो लफ्जों को और नहीं जोड़ दूंगा। जैसे मैंने मिसाल जिक्र की थी, सिर तो मिनल बसरती इलल कूफा, सारा यसीरु का माना चलना, सिर तो मैं चला, कहां से चला, बसरा से इलल कूफा, कहां तक, कूफा तक। तो देखो चलने की इब्तिदा कहां से हो रही है, बसरा से। ये किसने बताया, जुमले में तो शुरू करने का माना नहीं, लेकिन पता चल रहा है कि ये चलने की इब्तिदा कहां से हो रही है, शुरू कहां से हो रहा है, बसरा से। ये किसने बताया, मीन ने। तो देखा मीन का क्या माना होता है, शुरू करना। लेकिन ये जब तक इसके साथ आपने चलने को और बसरा को जिक्र नहीं किया, तब तक उसके माना समझ में नहीं आया भाई। तो कहते हैं हर्फ जो है वो अपने माना पर खुद बखुद दलालत नहीं करता, बल्कि दलालत करता है किसी माना पर बिगैर, फी गैरिहा आई बिगैरिहा, किसी गैर के जरिए से, यानी गैर मिलेगा तो वो एक माना पर दलालत करेगा हर्फ भाई। नहु मिसाल के तौर पर मीन भाई, जैसे कि मीन है, फैन माना हल इब्तिदाऊ, इसलिए क्योंकि मीन का क्या माना है, इब्तिदा है, शुरू करना। वही अला तदुल्लु अलैहि, और ये मीन इस माना पर दलालत नहीं करता, ये मीन इस इब्तिदा के माना पर दलालत नहीं करता। इल्ला बाद जिक्री मा मिन हुल इब्तिदा, मगर बाद उसके कि जब जिक्र कर दिया जाए मा उस चीज को, मिन हुल इब्तिदा जिससे इब्तिदा हो रही है। मीन अपने माना यानी इब्तिदा पर दलालत नहीं करता जब तक इसके बाद जिक्र न कर दिया जाए मा उस चीज को, मिन हुल इब्तिदा जिससे इब्तिदा हो रही है भाई। और चलने की इब्तिदा कहां से हो रही थी, बसरा से। तो जब तक इसके साथ बसरा का जिक्र नहीं आएगा, पता नहीं चलेगा कि कहां से इब्तिदा हो रही है। तो कहते हैं वही अला तदुल्लु अलैहि, और ये मीन इस इब्तिदा के माना पर दलालत नहीं करता। इल्ला बाद जिक्री मा मीन हुल इब्तिदा, मगर बाद इसके कि जब जिक्र कर दिया जाए मा उस चीज को, मीन हुल इब्तिदा जिससे इब्तिदा हो रही है, कल बसराती वल कूफती, जैसे कि बसरा और कूफा वगैरह भाई। मसलन मिसाल के तौर पर तकूलु, आप कहते हैं सिर तु मीनल बसराती इलल कूफा, सारा यसीरु का माना चलना, सिर तो मैं चला, मिनल बसरती बसरा से, इलल कूफा कहां तक, खुद मैं चला बसरा से लेकर कूफा तक भाई। तो ये चलने की इब्तिदा बसरा से हो रही है, और ये किसने बताया, मीन ने। तो मीन का माना है शुरू करना, लेकिन ये शुरू करना हमें मीन से समझ नहीं आ रहा था जब तक इसके बाद बसरा का जिक्र ना आया जिससे चलने की इब्तिदा हो रही है। यहां तक बात समझ में आ गई। वह अलामत हो, अब अलामत जिक्र करने लगे हैं। हर्फ की तारीफ तो हमें समझ में आ गई कि वो अपने माना पर खुद बखुद दलालत नहीं करता, कोई और कलिमा साथ मिले फिर वो दलालत करता है, समझ तो हमें आ गया जहन में। लेकिन खारिज में पहचानेंगे कैसे, इबारत के अंदर कोई हर्फ, कोई इबारत में कोई लफ्ज आए, हमें कैसे पता चलेगा ये हर्फ है या हर्फ नहीं। तो उसके लिए अलामत चाहिए भाई। तो कहते हैं वह अलामत हु, और हर्फ की अलामत जो है वो ये है, अल्लाया सिहल इखबार अनहु वला बिही, कि ना तो इसके साथ इखबार बिही सही हो, और ना तो इसके साथ इखबार अनहु सही हो, और ना इखबार बिही, यानी ये ना मुस्नद इले बन सके और ना मुस्नद बिही। इसम वो मुस्नद इले भी बन सकता है और मुस्नद बिही भी, और फेल मुस्नद बिही तो बन सकता है, मुस्नद इले नहीं बन सकता, और हर्फ न मुस्नद इले बन सकता है और न मुस्नद बिही बन सकता है भाई। तो कहते हैं एक अलामत उस हर्फ की यह है कि ना तो उसे इखबार अनहु हो सके और ना इखबार बिही, यानी ना तो वो मुस्नद इले बन सके और ना मुस्नद बिही। वह अल्ला यकबला अलामातिल अस्माई वला अलामातिल अफाल, और दूसरी अलामत यह है कि यह न इसम की अलामतों को कबूल करता है और न फेल की। लायक बलू, यह कबूल नहीं करता अलामात इल अस्माई, इस्मों की अलामतों को, वला अलामात इल अफाल, और न अफाल की अलामतों को भाई। बात समझ में आ गई यहां तक, तारीफ भी कर दी, अलामत भी जिक्र कर दी कि यह न मुस्नद इले बन सकेगा न मुस्नद बिही, और फेल वाली भी कोई अलामत इस पर नहीं आ सकती, और इसम वाली भी कोई अलामत इस पर नहीं आ सकती। अब सवाल पैदा होता है
कि आपने हमें बताया कि जो हर्फ है न ये मुस्नद इले बन सकता है न मुस्नद बिही। तो कलाम के तो दो ही अहम जुज हैं, या वो मुस्नद इले होता है या मुस्नद बिही होता है, दो जुज हैं अहम। न ये मुस्नद इले बन सकता है न मुस्नद बिही, मान हो ये बिल्कुल बेकार चीज है, ये हर्फ क्या है बिल्कुल बेकार चीज है। तो कहेंगे नहीं भाई नहीं, हर्फ बेकार नहीं है, हर्फ के बहुत ज्यादा फायदे हैं कलाम अरब के अंदर भाई। मसलन ये दो इस्मों के दरमियान रबत देगा, दो इस्म हैं अलग अलग हैं तो रबत चाहिए उनमें, रबत देने की और कोई सूरत नहीं, फिर किसको लाना पड़ेगा हर्फ। या दो फेलों के दरमियान ये रबत देता है, दो फेल हैं अलग अलग हैं रबत चाहिए कोई सूरत नहीं, मजबूरन किसको लाना पड़ेगा हर्फ को। ये एक इस्म है एक फेल है, आप उनके दरमियान रबत लाना चाहते हैं तो किसको लाना पड़ेगा हर्फ को लाना पड़ेगा भाई। और भी इसके बहुत से फायदे हैं जो आगे हरूफ की बहस में इंशाल्लाह वो कहते हैं मुफस्सल बयान होंगे जी। तो ये चंद मुख्तसरन कुछ जिक्र कर दिए भाई, कहते हैं वलिल हर्फी फी कलामिल अरबी फवाइदु, और हर्फ के अरबी कलाम के अंदर फवाइदु कई फायदे हैं। कर रबती बैन अल इस्मैन, जैसे कि रबत देना दो इस्मों के दरमियान, दो इस्मों में रबत देना, नहव मिसाल के तौर पर जैदुन फिद दारी, जैद घर में है। देखो एक इस्म है जैद एक है अद्दार, दो इस्म है। आप सारा दिन किसी के सामने कहते रहें जैदुन दारुन या जैदुन अद्दारु जैदुन अद्दारु, वो कहेगा भाई क्या है बात तो पूरी करें, मुझे तो आपकी बात नहीं समझ आ रही। तो फिर जब आप तो देखें अब आप फी लेकर आएंगे जैदुन फिद दारी, अब बात पूरी हो गई, उसको समझ में आ गई, मालूम हुआ जैद कहां पर है घर में है भाई। तो देखो ये जैद और अद्दार में फी ने रबत दे दिया, नहु जैदुन फिद दारी जैद उस घर में है। अविल फेलैनी, या ये रबत देगा दो फेलों के दरमियान भाई, नहु उरीदु अंतजरीबा, उरीदु मैं चाहता हूं अंतजरीबा कि आप पिटाई करें, मैं चाहता हूं कि आप पिटाई करें भाई। दो फेल हैं, एक है उरीदु एक है तजरीब, इन दोनों में अन ने रबत दिया, जरा अन को हटाओ, उरीदु मैं चाहता हूं तजरीबु आप पिटाई करते हैं, मैं चाहता हूं आप पिटाई करते हैं, बात ही नहीं बन रही, क्या माना भाई क्या कहना चाहते हो, मैं चाहता हूं आप पिटाई करते हैं, नहीं अब अन बीच में ले आओ बात पूरी हो गई, उरीदु अंतजरीबा मैं चाहता हूं कि आप क्या करें पिटाई करें, देखो अब बात पूरी हो गई, सूरत समझ में आ गई। तो ये दो फेलों में रबत किसने दिया अन ने, उरीदु अंतजरीबा मैं चाहता हूं कि आप पिटाई करें, अविस्मी व फेलिन, या रबत देगा एक इसम और एक फेल में, ये जो हर्फ है ये रबत देगा, कज़रबतु बिल खशबती मैंने पिटाई की, खशबा लकड़ी को कहते हैं, मैंने लकड़ी से पिटाई की। अब ज़रबतु फेल है खशबा लकड़ी है, जरा बा को हटा दो, ज़रबतुल खशबा मैंने लकड़ी की पिटाई की। आप सारा दिन किसी को कहते रहे वो कहेगा भाई ये कैसी बात कर रहे हैं आप, ज़रबतुल खशबा मैंने लकड़ी की पिटाई की। हाँ जब आप बा ले आए, ज़रबतु बिल खशबा मैंने लकड़ी के साथ पिटाई की, लकड़ी के जरिए पिटाई की, अब बात समझ में आ गई। अच्छा अच्छा मालूम हुआ लकड़ी की पिटाई नहीं की बल्कि लकड़ी के जरिए पिटाई की, क्योंकि लकड़ी की पिटाई तो नहीं हो सकती, वो तो बेजान चीज है। सूरत समझ में आ गई भाई। तो ज़रबतु ये बा ने रबत दिया और बात पूरी हो गई, का ज़रबतु बिल खशबा थी जैसे मैंने पिटाई की लकड़ी के जरिए। अविल जुमलतैन, या ये जो हर्फ है ये दो जुमलों में रबत देता है, नहो मिसाल के तौर पर इन जा अनी जैदुन अकरमतु हू, अगर मैं इन जा अनी जैदुन अगर जैद मेरे पास आया, अकरमतु हू तो मैं उसका इकराम करूंगा। माना समझ में आ रहा है, यहां ये इन ने रबत दिया, जा अनी जैदुन ये एक जुमला है, अकरमतु हू ये दूसरा जुमला है, इनमें इन ने रबत दिया, इनको जरा हटा दें। आप कहें जा अनी जैदुन जैद मेरे पास आया था, अकरमतु हू मैंने उसका इकराम किया,
زید میرے پاس آیا، میں نے اس کا اکرام کیا. زید کہے گا میں تو کبھی آپ کے پاس آیا ہی نہیں. ہاں اب ان جوڑ دو، ان جاءنی زیدن ان جاءنی زیدن اکرمتہ، اگر میرے پاس زید آیا تو میں کیا کروں گا؟ اس کا اکرام کروں گا. دیکھا معلوم ہوا آپ مستقبل کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں پہلے کبھی آیا ہی نہیں تھا، آپ ماضی کی تو بات ہی نہیں کر رہے، کس کی بات کر رہے ہیں؟ مستقبل. تو یہ ان ہٹاؤ تو معنی کیا بن گیا؟ زید میرے پاس آیا اور میں نے اس کا اکرام کیا، کس میں؟ زمانہ ماضی میں. اور یہ جڑی نہیں رہا کیونکہ زید تو آپ کے پاس آیا ہی نہیں پہلے کبھی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب ربط کس نے دیے دیا؟ ان نے دے دیا. اب جب آپ کہتے ہیں ان جاءنی، اگر زید میرے پاس آیا تو میں اس کا اکرام کروں گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دو جملوں میں ربط کس نے دیا؟ ان نے. ان ہٹاتے تو بات ہی ادھوری ہو جاتی، غلط ہو جاتی، اور ان آیا تو بات صحیح ہو گئی. نحو ان جاءنی زیدن اکرمتہ، اگر میرے پاس زید آیا تو میں اس کا اکرام کروں گا. وغیر ذالک من الفوائد التی تعرفها فی القسم الثالث ان شاء اللہ تعالی. اور اس کے علاوہ بھی اور فائدے ہیں، اس کے علاوہ بھی اور فائدے ہیں. بھائی حرف کے فائدے ذکر ہو رہے ہیں نا، یا دو اسموں میں ربط دے گا یا دو فعلوں میں ربط دیتا ہے، اسی طرح ایک اسم اور ایک فعل میں بھی ربط دیتا ہے، دو جملوں میں بھی ربط. اور یہی صرف فائدے نہیں ہیں، وغیر ذالک من الفوائد، اس کے علاوہ بھی اور فائدے ہیں. التی تعرفہا، جس کو آپ جان لیں گے، فی القسم الثالثی، تیسری قسم میں، ان شاء اللہ تعالی، اگر اللہ نے چاہا. بھائی تو وہ آگے قسم الثالث آئے گی. آپ کو انہوں نے شروع میں بتایا تھا کہ اس کتاب میں تین قسمیں ہیں، قسم اول، قسم ثانی اور قسم ثالث. قسم اول میں اسم کی بحث، قسم ثانی میں فعل کی بحث، اور آخر میں قسم ثالث کے اندر حرف کی بحث ہے، تو وہاں تفصیل آ جائے گی. اللہ، یہاں کتابت کی ایک بات بتلا دوں آپ کو بھائی، انشاء، یہ دیکھو انشاء نون کو شین کے ساتھ ملا کر لکھا ہے، یہ غلط ہے بھائی، غلط. ان الگ ہونا چاہیے اور شا الگ لفظ ہے بھائی. ان یہ جو ابھی گزرا، ان جا آنی، صورت سمجھ میں آ گئی جی. تو یہ ان الگ حرف ہے، الگ حرف ہے، اور الگ کلمہ ہے، اور شا الگ کلمہ ہے، دونوں کو الگ الگ لکھنا چاہیے بھائی. وَيُسَمَّى حَرْفًا، اب حرف کی وجہ تسمیہ ذکر کرنے لگے ہیں کہ حرف کو حرف کیوں کہتے ہیں. کہتے ہیں وَيُسَمَّى حَرْفًا، اور حرف کو حرف کہتے ہیں. لِوُقُوعِهِ فِي الْكَلَامِ حَرْفًا. الوقوع تو نہیں آپ کی کتابوں میں؟ ہاں ال نہیں ہونا چاہیے. وَيُسَمَّى حَرْفًا لِوُقُوعِهِ، اور حرف کو حرف کہتے ہیں اس وجہ سے کہ یہ واقع ہوتا ہے، یہ آتا ہے. فِي الْكَلَامِ، کلام کے اندر. حَرْفًا اَيْ طَرْفًا، حرف ہو کر، یعنی ایک طرف. حرف کا معنی ہے طرف. حرف کہاں، حرف کو حرف کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کیونکہ یہ کلام میں ایک طرف آتا ہے. اس پر کوئی اشکال کرے گا بھئی ایک طرف کہاں؟ ہم آپ کو دکھاتے ہیں حرف کلام کے درمیان میں آ رہا ہے. زیدن فی داری، دیکھو فی کہاں پر ہے؟ زید اور دار کے بیچ میں ہے. اور آپ نے تو ہمیں کیا کہا، حرف کو حرف کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ کلام کے بیچ میں نہیں آتا بلکہ ایک طرف آتا ہے. دیکھو اس مثال میں تو یہ بیچ میں آ رہا ہے. تو جواب، نہیں بھائی، ایک طرف واقع ہوتا ہے. اس کا یہ معنی نہیں کہ لفظوں کے اندر بیچ میں نہیں آتا، بلکہ معنی یہ ہے کہ کلام کے دو خاص حصے ہیں، ایک کو مسند الیہ کہتے ہیں، ایک کو مسند بہی. نہ یہ مسند الیہ بنتا ہے، نہ مسند بہی بنتا ہے، ان سے ایک طرف ہوتا ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو ایک طرف ہونے کا کیا معنی؟ کہ نہ یہ مسند الیہ بنتا ہے اور نہ مسند بہی بنتا ہے. تو کہتے ہیں وَيُسَمَّى حَرْفًا لِوُقُوعِهِ فِي الْكَلَامِ حَرْفًا اَيْ طَرْفًا، اور حرف کو حرف کہتے ہیں اس وجہ سے کہ کلام میں حرف ہو کر، یعنی ایک طرف ہو کر واقع ہوتا ہے. اِذْ لَيْسَ مَقْصُودًا بِالذَّاتِ، اس لیے کیونکہ یہ مقصود بالذات نہیں ہوتا. مثل المسند والمسند الیہ، جیسے کہ مسند اور مسند. یاد رکھیے کلام میں مسند اور مسند الیہ مقصود ہوتے ہیں. میں آپ کو بتلاتا ہوں زید کھڑا ہے،
तो देखो मेरे बतलाने का मकसद है जैद के बारे में, और क्या बात बतलाना मकसद है कि वो खड़ा है। तो मुसनद और मुसनद इले दोनों मकसूद होते हैं, जो दूसरे को आप बताना चाहते हैं। सूरत समझ में आ गए? जी दो, जिस एक के बारे में बताते हैं और एक जो होती है वो बात होती है जो दूसरे को बतलाते हैं। तो जबकि हर्फ वो ऐसा नहीं है, वो मकसूद बिज़ा, वो अपनी जात के एतबार से मकसूद नहीं होता, यानी ना मुसनद इले होता है ना मुसनद बिही। हाँ, उसको कलाम में लेकर आते हैं किसी न किसी जरूरत की बिना पर, किसी फायदे के लिए, क्योंकि उसके बगैर बात पूरी नहीं जी होती भाई। ये माना इसलिए ऐसा मकसूद हम बिजाती, इसलिए क्योंकि हर्फ जो होता है वो अपनी जात के एतबार से मकसूद नहीं होता, जैसे कि मुसनद और मुसनद जी इले वो मकसूद होते हैं। सवाल, आपने हमें इसम के बारे में भी बतला दिया कि इसम कलाम में मुसनद इले भी बनता है और मुसनद बिही भी बनता है। फेल जो है वो सिर्फ मुसनद बिही बनता है, मुसनद इले नहीं बनता, और हर्फ न मुसनद इले बनता है और न मुसनद बिही। हम आपको मिसाल दिखाते हैं कि फेल कलाम के अंदर मुसनद इले बन रहा है। हम आपको कलाम दिखाते हैं कि हर्फ जो है वो भी कलाम के अंदर मुसनद इले बन रहा है। मसलन मैं आपसे कहता हूं जाराबा फेलुन, जाराबा फेल है, पूरी बात है या नहीं? तो देखो, और किसके बारे में मैंने बात की? जाराबा के बारे में। किसके बारे में? जाराबा के, कि जाराबा क्या है? फेल है। तो जिसके बारे में बात की जाए वो कौन होता है? मुसने दिले। तो देखो जाराबा मुसने दिले है इसमें, और फेलुन क्या है? उसकी मुसनद, उसकी खबर है। समझ में आई बात? इसी तरह दूसरी मिसाल देखो, मिन हरफुन, मिन हरफ है, ये पूरा कलाम है। मैंने किसके बारे में बात की? मिन। और जिसके बारे में बात की जाए वो कौन होता है? जिसके बारे में बात की जाए मुसनद इले होता है, वो क्या होता है? तो मिन है मुसनद इले, और क्या बात की? कि वो हर्फ है, तो वो मुसनद हुआ। तो देखा जाराबा फेलुन, इसमें जाराबा मुसनद इले बन रहा है, और आपने तो कहा था फेल मुसनद इले नहीं बनता। मीन हर्फुन, इसमें मीन क्या बन रहा है? मुसनद इले, और आपने तो कहा था हर्फ जो है वो मुसनद भी नहीं बनता और मुसनद इले भी नहीं बनता। जवाब, जवाब कि भाई जाराबा फेलुन, इसमें जो जाराबा आया ये जाराबा फेल नहीं है, ये जाराबा, हाँ, वो जो जाराबा, जाराबा किताबों के अंदर एक फेल आता है उसका नाम ही हमने जाराबा रख दिया। क्या रख दिया? तो ये नाम है, आलम है, इसम है इस वक्त। बात समझ में आ गई? ये जाराबा इस वक्त फेल नहीं है, ये उस जाराबा, वो जो गर्दानों में आप जाराबा पढ़ते हैं उस जाराबा का नाम ही हमने क्या रख दिया? उसका नाम रख दिया। जब नाम रख दिया, नाम क्या होता है? नाम इसम, आलम होता है, इसम होता है। तो जराबा यहां क्या है? इसम है, इसम है। आप कहेंगे ये तो अजीब जवाब है, ये तो जान छुड़ाने वाली बात आप कर रहे हैं, आपने क्या कह दिया? जराबा को इसम बना दिया, हालांकि जराबा तो फेल है। नहीं भाई, नहीं, आप खुद गौर कर लें, जरा तर्जमा करो, जराबा फेलुन, तर्जमा करो, जराबा फेल है। जराबा का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे भाई? मैं कहता हूं जैद खड़ा है, जैदुन काइमुन, तर्जमा करो, ये जैद का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि जैद नाम है, नामों का तर्जमा नहीं किया जाता भाई, नाम से कोई जात मुराद होती है, वो उसमें माना नहीं मुराद होता। मैं कहता हूं अब्दुल्ला खड़ा है, आपके साथी, उसका नाम क्या है? जी अब्दुल्लाह काइमुन, जी तर्जमा करो भैया, अब्दुल्ला का तर्जमा क्यों नहीं करे, तर्जमा क्यों नहीं कर रहे? आपको तो कहना चाहिए अल्लाह का बंदा खड़ा है, लेकिन आप क्या तर्जमा कर रहे हैं? अब्दुल्ला खड़ा है भाई, क्यों? ये अब्दुल्ला का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि ये नाम है, नामों का तर्जमा नहीं किया जाता, नाम में तर्जमा नहीं मुराद होता, नाम से वो जात मुराद होती है। सूरत समझ में आ गई? तो
तो इसी तरह जब मैंने कहा जाराबा फेलुन, तरजमा करो, आपने कहा जाराबा फेल है, भाई ये जाराबा का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे? तर्जमा हम यहां कर ही नहीं सकते, तर्जमा करेंगे तो सारा मसला खराब हो जाएगा, फिर तो तर्जमा ही नहीं बनेगा। उस आदमी ने पिटाई की, फेल है, क्या बात हुई, बात ही नहीं बन रही। तो ये वो जो जाराबा है इबारतों में और गर्दानों में आता है, उसका नाम ही क्या रख दिया, जाराबा रख दिया, ये नाम बन गया। जब नाम बन गया अब इसका तर्जमा नहीं, तो लिहाजा क्या तर्जमा आप करते हैं, जाराबा फेलुन, आप क्या कहते हैं, जाराबा फेल है। बात समझ में आ गई? यूं कहें, जाराबा से जाराबा का लफ्ज मुराद है, जाराबा से फेल मुराद नहीं, जाराबा से जाराबा का लफ्ज मुराद है, उसका नाम ही हमने जाराबा रख दिया। जब ये नाम रख दिया, ये अब इसम बन गया, ये इसम है, तो लिहाजा मुस्नद इले इसम बना या फेल। जाराबा, दोबारा सुनो, जाराबा फेलुन, ये जो जाराबा है ये क्या है, ये नाम है किसका, वो जो किताबों में जाराबा फेल इस्तेमाल होता है उसका नाम ही क्या रख दिया, जाराबा रख दिया। तो ये जो जाराबा इस वक्त इस जुमले में है, ये इसम है और ये मुस्नद इले बन रहा था ना, तो बात तो वही हो गई। हमने भी कहा था मुस्नद इले इसम ही बन सकता है, और ये जाराबा भी क्या है इस वक्त, इसम है, मुस्नद इले है, इसम है। सूरत समझ में आ गई? इसी तरह मैंने कहा मीन हरफुन, मीन क्या है, हर्फ है। इश्काल क्या हुआ था कि यहां तो हर्फ क्या बन रहा है, मुस्नद इले बन रहा है, जवाब गुजर गया, यही जवाब यहां भी होगा कि ये यहां मीन जो किताबों में इबारतों में जो मीन मीन लफ्ज आता है ना जगह जगह, उसका नाम ही हमने क्या रख दिया, मीन। इसीलिए जब नाम रख दिया अब इसका तर्जमा भी नहीं, आप जरा करो तर्जमा, मीन हर्फ उन, मीन हर्फ है, भाई मीन का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे, आप तो उर्दू बोल रहे हैं, उर्दू में तो मीन नहीं इस्तेमाल होता, लेकिन आप तो उर्दू में भी मीन ही बोल रहे हैं। समझ में आई बात, मालूम हो उस मीन का नाम ही क्या रख दिया, मीन, और ये ना आलम बन गया, और आलम का तर्जमा नहीं होता, वरना तो तर्जमा होना चाहिए मीन हर्फ उन, से हर्फ है। किसी आदमी से कहें से हर्फ है, से वो कहेगा ये क्या बात कर रहे हो, तो दूरी समझ नहीं आ रही हमें, क्या कह रहे हो। तो लिहाजा मालूम हो ये जो मीन क्या है इस वक्त इसम है, और जब ये इसम है तो ये मुस्नद इले बन सकता है, क्योंकि मुस्नद इले तो कौन बनता है, इसम ही बनता है, फेल या हर्फ नहीं बनते। बात भी समझ में आई कि वैसे सर ही ला रहे हैं अच्छी तरह। हाँ, तो जाराबा को अगर कोई इसी तरह और भी कोई भी इश्काल करे, कोई भी लफ्ज लेकर, मसलन अकरामा फेलुन, अकरामा फेल, तो आप कहेंगे अकरामा फेल है, मालूम हो वो जो इबारत में अकरामा लफ्ज आता है उसका नाम ही क्या रख दिया, अकरामा, ये नाम है इस वक्त, आलम है, इसम है, और जब इसम है तो इसम तो मुस्नद इले बन सकता है, इसलिए मुस्नद इले बन रहा है भाई। चलिए बस भाई बस, हाला हुल मराम, अल्लाहु आलम बिहकीकतिल कलाम।